अपना गार्डन दिखाऊंगी। फूलों की वीडियो तो मैंने पहले बना दी थी, आपने देखा। अब देखिए आज मैं आपको अपना गार्डन दिखाने वाली हूँ सब्जियों का। चलिए अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। चलिए पहले मैं आपको शिमला मिर्च दिखाती हूँ। देखिए कितनी सारी शिमला मिर्च के पौधे लगे हैं। और देखिए ये यहाँ पर बहुत बड़ी शिमला मिर्च लगी है। देखिए यहाँ पे बड़ी शिमला मिर्च भी लगी है। चलिए मैं आपको बैंगन दिखा देती हूँ। ये देखिए ये बैंगन है। और अब बाकी गाइस ये हमारी तो कौन सी गाइस ये देखिए ये हमारी करेले की बेल है। अब चलिए हम खीरे की बेल देखते हैं। ये देखिए अभी खीरे की बेल है। अब चलिए खीरा भी लगा है। हमारे पतरोड़े हैं, इनको हम बरसात में पतरोड़े बना के खाते हैं। ये देखिए ये हमारी मक्की है। देखिए मक्की की क्यारी में देखिए कितनी सारी मक्खियाँ लगी हैं। जब थोड़े दिनों में थोड़े दिनों में बीन्स लगने वाली हैं और वो हम खाया करेंगे। चलो देखिए ये हमारे सारे के सारे भिंडी के पौधे हैं। और ये देखिए ये तो करेले का है ना। चल ये तो आपने देखा ही होगा, हमने अभी दिखाया था ना। और देखिए हमारे टमाटर पीछे आ गए। गाइस देखिए ये तो हमारे टमाटर है। ये थोड़े दिनों में बहुत बड़े बड़े। गाइस देखिए ये हमारा सलाद है। ये पालक है जिसको हमने चुकंदर भी बोया है। देखिए गाइस ये है हमारे हरे हरे के पत्ते। ये है हमारा हरा हरा पुदीना। चलिए ये हमारी एक और भिंडी की क्यारी है। चलिए मैंने और मेरे नाना ने ये पूरे लॉकडाउन में ये सब्जियां उगाई हैं। गाइस हमने आपको फूलों की वीडियो तो पहले दिखाई दी होगी। तभी आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तभी